लॉन्ग राइड विथ एक्सेस 125। आज हम जाने वाले हैं मुंबई टू रत्नागिरी बाय एक्सेस 125। और अभी सुबह के 5:30 बज चुके हैं। थोड़ी देर में हम स्टार्ट कर देंगे अपना जर्नी। ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है आज। यहाँ देखेंगे हम क्या क्या तैयारी किए। यहाँ हमने चार्जिंग होल्डर लगा के लिया मोबाइल के लिए। जो लाइट्स है वो एक्स्ट्रा हेलोजन्स नीचे लगा के लिए गाड़ी के नीचे। सब सामान रेडी हो गया है। अभी थोड़ी देर में हम जर्नी शुरू कर देंगे। देखेंगे स्टार्टिंग में कितना किलोमीटर है। 2216 किलोमीटर यहाँ दिख रहा है हमें। ठीक है, आगे आ गए हैं। तो देखते हैं और एक घाट रत्नागिरी के रोड पे एक खूबसूरत सा घाट का मंजर देखते हैं। देखिए मैंने थोड़ा देखिए एक सुंदर सा नज़ारा रत्नागिरी का। बारिश हो रही है, धुंधला दिख रहा है आजू बाजू में पूरा। पूरा एंजॉय करते हुए जा रहा हूँ। आ गए हम और ये चिपळूण का एक सवतकडा करके एक फेमस वाटरफॉल है। यह भी हम देख रहे हैं। देखिए कितनी ऊंचाई से दिख रहा है। कितना खूबसूरत नज़ारा दिख रहा है। ये आती जाती हुई गाड़ियाँ, पूरी हरियाली छाई हुई है। नेशनल हाईवे नंबर 17। एक छोटा सा वाटरफॉल भी दिखेगा आपको इधर, बहुत ही अच्छा। सामने से एसटी आ रही है। और ये अपना एक्सेस 125, जिसके डिक्की में भी मैंने सामान थोड़ा भरा हुआ है।
पीछे रिफ्लेक्टर्स पट्टी लगाई हुई है मैंने। मोबाइल चार्जिंग होल्डर, आगे भी एक रिफ्लेक्टर पट्टी और 2 फॉग लाइट नीचे आप दिखेंगे आपको लगाए हुए। देखिए इस तरह से बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। ऐसे खूबसूरत नज़ारे आपको मिलेंगे नहीं कहीं देखने के लिए। या देख दोस्तों, अभी हम पहुंच चुके हैं रत्नागिरी में।